शंकर बैनर्जी। थोड़ी और आवाज करो एवरीवन, थोड़ा और आवाज, कम ऑन एवरीवन, गिव इट अप फॉर दिवाकर बैनर्जी। थैंक यू। सो फर्स्टली वेलकम दिवाकर, यू नो, टीजर इट्स रॉ, इट्स डार्क, इट्स ट्रू, दैट इज द क्रक्स ऑफ इट। हाउ आर यू फीलिंग नाउ एज अ डायरेक्टर? आई एम फीलिंग वेरी नर्वस बिकॉज व्हेन वी सॉ आवर डोज वन and the dose and that trailer, when we saw the trailer made and all that, then we said, shit, why didn't we do this before? And we went back to the film and did some tweaks and reapplied for just some creative changes, because at the last moment Ekta and I thought of certain things that we could change in LSD 2, and it's literally happening like a photo finish. मैं चार दिन से सोया नहीं हूँ, तो यू नो इट्स लाइक क्रेजी राइट नाउ। एब्सोल्युटली, आई थिंक सोशल मीडिया, यू नो, इट्स ऑल अराउंड अस एंड यू नो एवरीवन इज लविंग इट ऑन सोशल मीडिया, सो आई थिंक दैट्स अ बोनस इन इटसेल्फ। You know, that I don't know about because I'm not on social media. I think that's the best part about him. He's not on social media, but he knows the truth and he's showing it us. So thank you for that. I think now without any further ado, let's watch the trailer first. Are you guys are excited for the trailer? Absolutely. So let's have the trailer of LSD 2. आपकी आवाज कम है रोहित, परितोष तिवारी एंड अभिनव सिंह, एवरीवन मेक सम नॉइस। हर जाए तूने क्या किया, क्या किया, कम सुन कली को तूने काटा चुभा दिया। Kamala. And Prateek Vats and Shubham, ये दोनों writers थे story के, उनके stories थे, and the energy to do the film came from Ekta, whose idea it was to suddenly call me up one day and say कि LSD 2 बनाते हैं, there's enough time has gone by. Absolutely, I think the work shows and the effort shows, so give it up for Dibakar Banerjee everyone. Bonita, firstly, congratulations, because you are the first trans woman who's playing a lead in a Hindi film. So I think huge round of applause and congratulations for that. Thank you so much. Monita, aap is journey ko kaise dekhte ho? Because, you know, we've seen the character intros. Usme dikh raha, you know, that you started with a job of 10 to 15,000. You are now on stage launching the trailer of your film in front of these media, you know, and the fans. It is a huge thing. I want to know about your journey. क्रेजी मेरे लिए बहुत ही इतना बहुत ही ह्यूज ट्रांसफॉर्मेशन रहा है मेरी ज़िंदगी में, जहाँ मैं एक गांव में, मैं जब थी छोटे से गांव में, आई फेल्ट लाइक ऐसा सपना तो मेरा कभी भी सच हो ही नहीं सकता है। और जब आप मेहनत करते हो, व्हेन योर ड्रीम्स आर स्ट्रांग, आई एम श्योर एनीबॉडी कैन अचीव देयर ड्रीम्स। एंड यू नो, फॉर मी टू नॉट इवन जस्ट फेस स्ट्रगल्स ऑफ माई इंटरनल डिस्फोरिया, ऑल्सो लाइक डीलिंग विद सोसाइटी, वो मेरे लिए बहुत ज़्यादा हैक्टिक रहा है, कि मुझे लगता था कि मैं करियर पे तो ज़्यादा फोकस ना ही कर पाऊँगी, क्योंकि मुझे बहुत सारी चीज़ों के साथ डील करना पड़ रहा है। पर और मैं अपने सपने अपनी बहनों के ज़रिए जीती थी, मेरी बहन ये एक्टिंग करेगी, मेरी बहन मॉडलिंग करेगी, क्योंकि मुझे लगता था कि मुझे तो कौन देगा काम, मुझे तो कभी भी काम नहीं मिलने वाला, वो भी लीड रोल तो मतलब सोचो भी मत, ऐसा तो कभी नहीं होने वाला है, मिलेगा तो साइड रोल मिलेगा, क्योंकि मैं ऐसी ही चीज़ें इंस्पायर करती हैं मुझे, जब मैंने स्क्रीन पे ट्रांस रिप्रेजेंटेशन देखी और मुझे थोड़ा एम्पावरमेंट मिला और मैंने शुरू किया। और वेरी मच आई एम ऑल्सो ग्रेटफुल फॉर माई ओन कम्युनिटी, जिन्होंने बहुत काम किया है एंड दे काइंड ऑफ इन अ वे पेव्ड अ पाथ फॉर मी टू बी स्ट्रांग एंड टू फाइंड माई ओन ट्रूथ। एंड आई एम वेरी वेरी ग्रेटफुल ऑफ यू नो द प्रोडक्शन, द बाकर सर, यू नो कि आई एम हियर एंड दे फाउंड समथिंग इन मी दैट felt honest to the story, and I'm very very proud to be channeling the character of Kullu, because it tells a very realistic story of a majority of trans people who are facing so many things in their life and which is not even talked about very often.
So I'm honored, privileged, and so many things are going on in my head. So thank you so much, everybody. आप एक inspiration हो for everyone out there. क्योंकि जो आपने किया है, you know, standing here in itself is an achievement. So आपको बहुत बहुत बधाई हो उसकी. No, Dibakar sir told you that, you know, you're playing this character and aapne kya challenges face kiye is role ke liye? So mujhe pehli dafa bola gaya ki ji, this is Noor, you've got Noor. As like bahut sari cheeze chal rahi thi dimag mein, you know, ki kaise karenge, kya karenge, ye karenge, wo karenge, but then abhi pata nahi, main to trailer dekha nahi, main to piche tha, but abhi dekhna hai. But जो रियलिटी शोज़ हैं, जो उसके अंदर क्या क्या चीज़ें चल रही हैं, वो सब ही देख के आई वॉज लाइक वो ये क्या है, यू नो. तो काफ़ी कुछ करना पड़ा, काफ़ी मटेरियल्स लेने पड़े, सीखना पड़ा, ये करना पड़ा, बट द ट्रांजिशंस विच हैपन, यू नो, इन द फीमेल, वोनिता हेल्प मी अ लॉट विद दैट. सो शी वॉज देयर थ्रू आउट. मैं उसको दिन रात परेशान करता रहता था, तो she was always there with me, and there was Ritesh, there was Rahul, Swarupa ma'am, everybody together. I think sabne milke kuch na kuch machaya. Ritesh was our workshop director who sorely missed. Yes, yes, yes. Shout out to Ritesh sir. Absolutely. So I think humne end end mein sab milke kuch na kuch machaya hai. Hope it works. Machaya hai ya machaya ya nahi? Machaya. Yeah. Abhinav, you know, aap ek gamer ka role kar rahe ho, you know this film is अराउंड सोशल मीडिया, मतलब ये सब असली में हमारे हम यू नो हम सब देख रहे हैं, बट इट्स दिबाकर सर, यू नो, हु इज पुटिंग इट ऑन द बिग स्क्रीन फॉर द फर्स्ट टाइम. आपका क्या प्रेप था? रियल लाइफ में भी हो गेमर वेमर, खेलते खेलते हो? बिल्कुल नहीं, एक्चुअली मैं एक्टर बनने से पहले आई वॉज अ स्पोर्ट्समैन एंड आई वॉन्टेड टू परस्यू स्पोर्ट्स इन फर्दर इन माई लाइफ, बट एक्टिंग में घुसे हैं तो फिर सोशल मीडिया पर आना पड़ा, गेम्स भी थोड़ी सी खेलनी पड़ी, खिलानी पड़ी. तो क्या आपका क्या प्रेप था? बिकॉज यू नो आपने बोला कि आप पहले यू नो स्पोर्ट्स में थे, जब आपको पता चला यू नो यार गेमर का करना है एंड यू नो इतना इंटेंस है, इतने इमोशंस है, इतना रॉ है, आपका क्या प्रेप था उसके लिए? मैं सोशल मीडिया यूज़ नहीं करता था, मुझे सोशल मीडिया के बारे में बहुत ज़्यादा नहीं पता था 2023 के मार्च तक. बट देन मैंने जैसे ही सोशल मीडिया ज्वाइन किया, सोशल मीडिया के ऊपर फिल्म मिली एंड उसके बाद प्रेप के लिए मेरे पास रितेश सर, जिसने ट्रेन किया था हर एक्टिंग कोच, उन्होंने बहुत सारे रेफरेंसेस यूज़ किए थे एंड दिबाकर सर आल्सो, मतलब उन्होंने भी काफ़ी ज़्यादा हेल्प की थी. एंड गेमिंग कहा गया था कि रियल में खेलो, तो रियल में खेल रहे थे गेम्स, मजा आया लाइफ में. अमेजिंग. सो यार मतलब LSD, यू नो इट्स अ बिग फ्रेंचाइज, यू नो एवरीवन नोज इट, 2010 इट बिकेम अ कल्ट फिल्म. How was your experience working with the Dibakar Banerjee? Absolutely, we were all thrilled. I mean, I was personally completely thrilled. I'm like, Dibakar sir is good. Because the workshop itna intense raha hai hamare liye, 1.5 mahine ka workshop raha hai, aur usme like it was completely emotionally draining throughout the whole experience. You have to kind of live the character itne dino ke liye. तो लगा कि अगर वर्कशॉप इतना ज़्यादा हैक्टिक है तो सर के साथ काम करते टाइम तो भाई मतलब लगने वाली है हमारी. पर आई रिमेंबर फर्स्ट दिन हम लोग गए थे, मैं बहुत ज़्यादा नर्वस थी और 2-3 टेक किए हैं सर की, लाइक ओके नेक्स्ट टेक. आई एम लाइक हम लोग लाइक आर वी श्योर लाइक हो गया सर, बिकॉज मेरे को लगता था कि मैं और कर सकती हूँ, और कर सकती हूँ, मैं हमेशा क्रिटिकल रही हूँ मैं सेल्फ. बट इट वेंट रियली गेट सर, वॉज सो अमेजिंग टू मी एंड नेवर हैव आई फेल्ट प्रेशर्ड अ स्ट्रेस्ड बाई एनी मीन्स, यू नो, एंड ही वॉज वेरी काम एंड कम्पोज एंड आई एम सो ग्रेटफुल कि आई हैड सच एन एक्सपीरियंस. नो पॉइंट एट एनी टाइम ड्यूरिंग द शूट आई फेल्ट लाइक कि इट्स टू मच, यू नो. द सीन्स वर इंटेंस समटाइम्स, आई वुड बी वेरी नर्वस, बट आई नेवर फेल्ट प्रेशर फ्रॉम सर. सर गेव मी सच इनक्रेडिबल स्पेस टू वर्क ऑन एवरी सीन एंड आई एम सो ग्रेटफुल ऑफ दैट. बट फॉर दैट वी बोथ हैव टू थैंक रितेश अ लॉट. एब्सोल्युटली, बिकॉज़ वो बीच में खड़ा हुआ था ढाल बनके. एब्सोल्युटली, रितेश सर हैज वर्कड इनक्रेडिबल ऑन ईच ऑफ अस. इट्स जस्ट लाइक अमेजिंग वर्क. वी शुड हैव अ राउंड ऑफ अप्लॉज फॉर रितेश सर. एब्सोल्युटली, या आई थिंक लेट्स गिव इट अप फॉर रितेश सर. रितेश सर जिन्होंने वर्कशॉप्स ऐसे किए कि जब ये दिबाकर सर के पास गए कि हमको मिल गए, तो मैंने बोला अब तो वर्कशॉप्स में ये हुआ था, अब क्या होगा हमारे साथ. एग्जैक्टली.
बट एब्सोल्युटली ग्रेट दिबाकर सर, यू नो एकता मैम एंड यू, यू नो इट्स अ डेडली कॉम्बो. फर्स्टली जब LSDB आई थी, यू नो डेडली कॉम्बो बिट इज राइट. या एग्जैक्टली, मतलब इट्स अ गुड वे, इट्स अ डेडली कॉम्बो. यू नो द वे यू शोन, जो सच्चाई दिखाई है, यू नो यू आर नॉट शाइंग अवे फ्रॉम इट. एंड इतने इमोशंस दैट यू नो दीज गाइज आर हैविंग, यू नो द मेंटल ब्रेकडाउन्स एवरीथिंग. आपका एकता मैम के साथ क्या कॉन्वर्सेशन था, यू नो बिकॉज इट्स अ प्रेशर दैट LSD 1 वॉज सच अ कल्ट. उन्होंने क्या आपको बोला कि यार LSD 2 बनाना है, किस लेवल पे ले जाएंगे? ऐसे कुछ जब LSD 2 बनाने की बात आई थी तब तो किसी लेवल की बात नहीं आई. उसके बाद हमने पहले सोचा कि पहले कहानियां मिल जाएं. तो कुछ कहानियां कुछ अजीब कुछ थी शुरू में. एकता वॉज कन्विंस्ड अबाउट वन, मे बी नॉट कन्विंस्ड अबाउट द अदर टू. देन प्रतीक और शुभम आ गए, उन्होंने बड़ी बड़ी अच्छी कहानियाँ आगे करी. तो फिर उसके बाद हम सबको जब तीनों कहानियाँ जब हमने सेट कर ली, उसके बाद स्क्रिप्ट करके, देन आफ्टर दैट एकता के साथ एक प्रोसेस चलता है मेरा कि वहाँ पे स्क्रिप्ट पढ़ के, नरेशन पढ़ के, क्या क्या चीज़ें हैं कोर मुद्दे की वो डिस्कस कर लेते हैं. फिर उसके हिसाब से अगर कुछ चेंजेस करने हो तो चेंजेस कर लेते हैं. फिर उसके बाद अगले स्टेप पर जाते हैं, फिर लड़ते हैं, फिर डिसाइड करते हैं, फिर आगे चलते हैं, फिर लड़ते हैं, फिर आगे चलते हैं, फिर लड़ते हैं, आगे चलते हैं. तो ये लड़ते लड़ते आगे चलते चलते पहुंच गए. अमेजिंग. आई थिंक गिव इट अप फॉर एकता कपूर एवरीवन. आई थिंक अ परफेक्ट प्रोड्यूसर एंड आई थिंक वी हैव अ विनर इन आवर हैंड्स. 19 अप्रैल एक हफ्ते बाद LSD 2 इन सिनेमास. ये लोग ने बहुत अच्छा काम किया, तो प्लीज देखिए. मैं तो और बोलता रहूंगा क्योंकि मुझे बहुत अच्छा लगा, बट आई थिंक लेट्स ओपन इट फॉर आवर लवली मीडिया पीपल हियर फॉर एनी क्वेश्चंस. तो can we see a raise of hands and fir mic. Hello, hi, straight, right, hi. Yo. Right. Hi Dibakar sir, this is Kunal here from IWM Buzz. I'm visible, yeah. Anyway, so as you mentioned initially, you know, it's always been a problem with censorship, you know, even LSD, but the funny thing is that LSD being 14 years ago was still as raw as it came out in theaters. But I think right now also the film is facing a little bit of censorship, not issues per se, but maybe asking you to do cuts that you wouldn't agree with. So what's the kind of struggle in today's time where you probably would imagine it to be a much more, you know, seamless process, but it probably isn't. Is it something that infuriates you, or is this something that you can't be used to it now? Very surprisingly, LSD 2, the censor experience was absolutely smooth. When we went in there, we had you know, applied for an adult certificate, so we only talked about what's possible and permissible in an adult certificate. And they asked was that, you know, we mute the cuss words that relate to the mother and the sister. And then I said that okay, then can I turn them towards the father? So then they said no. I mean, I think you should keep the family out. So we have a particular class of expletives in the film. And another class of expletives were muted. And there's a lot of frontal nudity in the climax of the film that we had to blur out because you can't show frontal nudity in Indian films. Hello, hello. Hi. Go ahead, Vidgarsh. Okay, thank you. Hello, everyone. My name is Ayush and I'm from Bazooka Media. Mera sawal aap sabhi se. Ye daur jahan par Article 370, Randeep Hooda sir ki Veer Savarkar, वहीं अभी राजकुमार राव सर की श्रीकांत जैसी फिल्म आ रही है, कहीं ना कहीं अभी हिंदी सिनेमा हमारे यंगस्टर्स को, हमारी दौर को कहीं ना कहीं कुछ मोटिवेशन करना चाहता है, कुछ ना कुछ एक प्रभाव डालना चाहता है. वहीं आप LSD 2 लेकर आते, तो क्या लगता है आज का दौर, आज की पीढ़ी इसमें से क्या कुछ सीखेगी और इसमें से क्या कुछ नहीं सीखेगी, आपको क्या लगता है? मुझे तो कुछ नहीं सिखाना. आई एम अ वेरी बैड टीचर. मुझे कुछ नहीं सिखाना. बट सर, क्या लगता है आपको, जिस राह पर आप इस फिल्म को लेके जाना चाहते हैं वहां तक पहुंच पाएगी? मैं तो हिट की तरफ ले जाना चाहता हूं. वहां तक पहुंचेगी नहीं, मैं कैसे पता कर सकता, मुझे नहीं पता. ओके, थैंक यू सो मच. इसके बाद ही होगा. परितोष, मेरा सवाल आपसे, मैं आपसे जानना चाहूंगा, जिस तरह किरदार आप निभा रहे हैं इस फिल्म में, क्या लगता है आपके आगे के करियर के लिए कहीं ना कहीं आपके लिए कुछ बाधाएं आ सकती है? नहीं, मुझे नहीं लगता. आई थिंक सो. यू आर ओके विद योर कैरेक्टर? Yeah, I mean, okay with the character here. It's thank you so much. Thank you. Hi, this is Pratham from Free Press Journal. Here on your left, right. My question is that throughout the trailer, what we see is a number game. Everybody is chasing numbers. Itne aage, itne ghante. Dibakar, what is your take on numbers itself? Since you are an outsider, you're not on social media. What was the reference point for you?
The question largely is, are number themselves in dirty, or the means that the young generation is adopting, the desperation behind it is dirty? What was your reading of the situation of the outsider, and what was the reference point? It's a good question. I think hardly suitable for this kind of an environment, but I'll still try and answer. I think when I talk about numbers in the film, or when we talk about numbers in the film, we are talking about quantity, which means that value has become quantitative. Therefore, quality and quantity are two different things. So we are looking at quantity and not quality. Kitna hai, hum uski talash mein ja rahe hain. Kya hai, wo dikh nahi raha. To kitne ki, matlab jo kitne ki jo chase hai, कितने के पीछे जो हम भागते हैं, एज अगेंस्ट क्या के पीछे भागना, तो वो ये कितनों का खेल है. वनिता, योर सेंटर. राहुल हियर फ्रॉम द फिल्मी चर्चा. मेरा सवाल आपसे ये था, करें कंटिन्यू. हेलो, मेरा नाम आरती सक्सेना है. और अभी बीच में एकता जी ने एक स्टेटमेंट दिया था कि मुझे ये फिल्म रिलीज़ के टाइम पे अंडरग्राउंड होना पड़ेगा. तो मतलब इस तरह के सब्जेक्ट्स पे जब आप लोग फिल्म बनाते हैं, तो कहीं आप लोगों को ये डर रहता है कि पब्लिक की तरफ से आपको नेगेटिव रिप्लाई मिलने वाला है? पब्लिक की तरफ से नेगेटिव या पॉजिटिव, वो पिक्चर कैसे परफॉर्म करती है उससे पता चलता है. लेकिन आजकल मेरे हिसाब से हम सब जिस चीज़ से डरते हैं वो है ट्रोल आर्मी. तो एकता जिसकी बात कर रही थी वो थी ट्रोल आर्मी. और हमारी फिल्म में ऐसा बहुत कुछ हो रहा है. एक बच्चे के साथ बहुत कुछ हो रहा है, कोई एक 17-18 साल के एक बच्चे के साथ कुछ हो रहा है कि एक, पता नहीं मैं कुछ रिवील कर रहा हूँ कि नहीं, एक 13 साल के बच्चे का मर्डर हो रहा है, किसी के साथ बलात्कार हो रहा है, और कोई शो में अभी जैसे आपने देखा किसी को थप्पड़ मार रहा है. तो इस तरह की जो हरकतें होती हैं उसे हम बुरी हरकतें कहते हैं. तो बुरी चीज को दिखाने के वक्त कभी कभी ऐसा भी आता है कि तुमने बुरा क्यों दिखाया. तो फिर हमें पूछना पड़ता है, मैंने थोड़ी अपने दिमाग से सोच के कुछ दिखाया है, जो हो रहा है वही दिखाया. फिर पता चलता है कि नहीं नहीं, जो बुरा हो रहा है वो तुम दिखा नहीं सकते. इसीलिए एकता डर रही है. अच्छा, तो मतलब ऐसा लगता है कि आप अलर्ट कर रहे हैं पब्लिक को कि ऐसा होता है, तो इससे थोड़ा बचना चाहिए. आप अगर पता चल जाए और एक्सपेक्टेशंस ठीक रख के आए तो अच्छा ही होगा, नहीं तो फिर झटके से फिल्म निकल जाएगी. छोटी भी, मतलब ज़्यादा लंबी कोई बहुत बड़ी कुछ घुमाओ फिराओ फिल्म है नहीं, एकदम डायरेक्ट अटैक करती है, गिरेबान पे बैठ के तमाचा मारती है. तो पहले से रेडी होके जाओ तो अच्छा लगेगा. मैं और क्या बोल सकता हूँ. थैंक यू वेरी मच. वनिता, योर लेफ्ट. सोशल मैसेज, मेरे हिसाब से एक बड़ा, बहुत बड़ा सोशल मैसेज मुझे मिल रहा है फिल्म देख के कि सोशल से तो दूर ही रहना. अब वो आप देख लो, वो आपके लिए क्या सरप्राइज है वो मैं नहीं बता सकता, आपको देखनी पड़ेगी. बहरहाल ये हुआ था कि पहली एलएसडी के बाद फार्म हाउस में एक अंकल ने मेरे को बोला था कि सर आपकी एलएसडी देखी, ना लव है ना सेक्स है, बस धोखा ही धोखा. मैंने कहा राइट. बोनीता, सवाल ये था कि जब ये फिल्म आपको ऑफर हुई, उसके बाद से क्या बदलाव आया आपके, चाहे फ्रेंड सर्कल की बात करूँ, फैमिली की बात करूँ, कितना चेंजेस आया उनके, वो चाहे एक रिलेशन की बात करूँ, या किस तरह की प्रतिक्रिया आपको मिल रही है फिल्म ऑफर होने के बाद? पहले तो मैंने ये न्यूज़ कभी किसी को रिवील नहीं की थी अंटिल नाउ. तो आई फील लाइक चेंज आया है एक तरीके से, कि अचानक से आई एम मोर ऑफ अ रियल पर्सन एंड माई रियलिटी मैटर्स ऑल ऑफ अ सर्टन, यू नो. पर पहले जो लोग मेरे से अवे थे, यू नो, जिनके साथ मेरा अनबन हुआ है किसी भी तरीके से, विच दे डोंट अप्रूव ऑफ माई आइडेंटिटी इन अ वे, आई हैव बिकम समवन हु वर्थ रेस्पेक्ट, यू नो. अचानक से मेरा एग्जिस्टेंस रियल हो गया है सबकी नज़रों में. तो आई थिंक दैट ब्रिंग्स अ ह्यूज चेंज इन द वे आई, इट्स ऑन मी हाउ मच आई बिलीव इन द, बिकॉज सर कीप्स ऑन मेंशनिंग टू नॉट बिलीव एनी ऑफ दैम. Which I'll keep that in mind. But film mein bhi LSD ho raha hai, life mein bhi LSD ho raha hai. Yeah. So that's just a huge change that I've seen in my life till this point.
बट किस तरह के मैसेजेस, चाहे आप फ्रेंड सर्कल की बात करूं या फैमिली की बात करूं, किस तरह के आ रहे हैं आपको, वो प्रैक्टिकल बात कर रहा हूं। इट्स इनक्रेडिबल, मेरी मम्मी हमेशा स्टेटस डालते हैं मेरी वीडियोस का, और मुझसे ज़्यादा आई थिंक मेरी मम्मी को मैसेजेस आते हैं। इतने ज़्यादा बच्ची ने बहुत अच्छे नंबर कमाए हैं, बहुत अच्छे कर रही है, बड़ी अच्छी फॉलोइंग है, ये वाले वीडियो की बहुत अच्छी फॉलोइंग है। हाँ, तो इतना इनक्रेडिबल, मेरी मम्मी को खुश देखना मेरे लिए बहुत अच्छा रहा है। यू नो, मेरा सबसे विनिंग मोमेंट है सोशल मीडिया पे, तो जब से पोस्ट डाला है अभी तक कमेंट आ रहे हैं। सो आई एम जस्ट बॉम्बार्डेड विद दिस अमेजिंग मैसेजेस, बट टू सी माई मॉम ऑल्सो टू बी प्राउड ऑफ मी, यू नो, दैट्स माई ड्रीम, बिकॉज माई होल लाइफ आई फेल लाइक आई एम काइंड ऑफ एन अशेम्ड पर्सन। माई पेरेंट्स शुड बी अशेम्ड, दे कांट गो टू द सोसाइटी, यू नो, दे कांट गो टू द मैरिजेस बिकॉज दे हैव टू आंसर अबाउट सो मेनी थिंग्स, एंड यू नो लाइक बिकॉज ऑफ मी दे हैव टू फेस ऑल दीज थिंग्स, एंड नाउ आई हैव रीच्ड अ मोमेंट वेयर माई मॉम इज प्राउड ऑफ मी। So, I think it's a, I can't even comprehend what I'm feeling. So, thank you. आप अभिनव से पूछिए उसको क्या मैसेज है। हेलो, हेलो, हाय, दिस इज पवन सागर फ्रॉम द फिल्मी टाउन। यस, माय क्वेश्चन इज फॉर दीपाकर सर। सर, जिस तरीके से ट्रेलर में दिखाया जा रहा है कि न्यूडिटी, ये सारी चीज़ें दिखाई जा रही है, थोड़ी बहुत मतलब बोल्ड चीज़ें दिखाई जा रही है ट्रेलर में, मुझे आपसे जानना है कि कितना चैलेंजिंग रहता है टू शो, टू प्रेजेंट दिस सच टाइप ऑफ कॉन्टेंट्स टूवर्ड्स द ऑडियंसेस, एंड मैं आपसे जानना चाहूँगा कि ये बोल्ड स्टेप लेने के लिए आपको क्या क्या प्रयास करना पड़ा था। पहली बात तो सेंसर के हिसाब से फिल्म बनानी पड़ती है, दूसरी बात सेल्फ सेंसरशिप करनी पड़ती है, और फिल्म बनने के बाद सेंसर की तरफ से आपके फिल्मों के लिए क्या रिस्पॉन्स रहता है, वो भी मैंने भी बताया, सेंसर ने कोई चेंजेस, ऐसे कुछ नहीं चेंजेस मांगे। हमने अडल्ट सर्टिफिकेट की याचिका दी थी, तो उन्होंने हमें गालियाँ, माँ बहन की जो गालियाँ हैं उनको म्यूट करने को कहा, तो मैंने कहा क्या मैं बाप की गाली दे सकता हूँ, उन्होंने कहा नहीं, आप माँ बाप बहन तीनों को गालियों से अलग रखें, तो मुझे बाकी किस्म की गालियों का मोहताज होना पड़ा, उतना ही हुआ। और उसके बाद जो भी मतलब संपूर्ण नग्नता के जो सीन्स थे उनको ब्लर आउट करना पड़ा, पूरे न्यूड सीन्स को सेंसर की तरफ से, बस यही, और हमें पता था यही होगा और हम तैयार होके गए थे, क्योंकि अडल्ट सर्टिफिकेट फिल्म थी, और बहुत ही स्मूथ गया सेंसर का प्रोसेस, और लगा कि कुछ सोच समझ के वो फिल्म को देख रहे हैं और सोच समझ के उन्होंने फिल्म को सर्टिफिकेशन दिया, तो ये मेरे लिए एक बहुत ही सुखद एक सरप्राइज रहा। बाकी प्रयास इस फिल्म को बोल्ड बनाने के लिए प्रयास करने की क्या कोशिश करी गई वो मुझे पता नहीं, क्योंकि कहानी जैसी थी, जो कहानी हमने लिखी वैसे ही शूट की, तो उससे ज़्यादा कुछ करना नहीं पड़ा, क्योंकि कहानियों में आप जिसे बोल्डनेस कह रहे हैं वो बेसिक कथानक कहानियों में ही था। मतलब मैं क्या ही बोलूँ, राइट नाउ आई एम रियली आउट ऑफ वर्ड्स, आई जस्ट वांट माय क्राफ्ट टू स्पीक फॉर मी एंड दैट वुड बी रियली इनफ फॉर मी, थैंक यू। Any other questions? तो सवाल ये था कि क्या कभी आपका सपना रहा है स्टैंड अप कॉमेडियन बनने का, या डायरेक्टर नहीं होते तो आप स्टैंड अप कॉमेडियन बनते? अभी आप कह रहे हैं तो सोचना पड़ेगा, क्योंकि यहां से तो कमाई कम हो रही है मुझ जैसों की। जी जी, बहुत सारे गाने हैं इसमें, टोनी कक्कड़ का एक गाना है कमसिन कली, इसमें स्नेहा खंडवर का गाना है गंदी ताल, इसमें जुबिन नौटियाल का गाना है गुलाबी गुलाबी आँखें, इसमें एक और गाना है जो टाइटल सॉन्ग है लव सेक्स और धोखा, जो मेरा बहुत प्यारा है, और गाने तो काफ़ी हैं, इंटरेस्टिंग है। जी जी, नहीं जी, नहीं जी, मोहम्मद रफी को नहीं लिया, मैंने उनको छोड़ दिया। ओके, थैंक यू सो मच। आई थिंक वी हैव द अदर सपोर्टिंग कास्ट ऑफ द फिल्म ऑफ LSD 2 एज वेल, सो आई वुड लाइक टू कॉल ऑल ऑफ देम ऑन स्टेज विद अ ह्यूज राउंड ऑफ अप्लॉज एवरीवन, गिव इट अप फॉर द कास्ट ऑफ LSD 2। मेरी बगिया में लाल अंगिया में करे अटकेली क्यों,
I just want to know how are you guys feeling with the response. I'm very, very excited. It's been more than a decade for me personally as an actor in this industry, and it's my first film, so you can actually understand the butterflies in my stomach. I can't talk for the rest of them, but I'm really excited. I mean, main bol bhi rahi hu to mere lips shiver kar rahe hain. That excited I am. Hi guys, so the usual, nervous, excited, also a little clueless about how this goes, but let's see. And actually I've done journalism, so when I see you guys I relate to it because I've been on that side, and it's really, really surreal to be here, and yeah, I'm happy, so. Hi guys, I think it is nervous for them. I think I'm calm, matlab, I'm ready for the movie, I'm ready to enjoy this film. Yeah, I'm relaxed a bit. I think give it up for the entire team of LSD to everyone. 19th April, एक हफ्ते बाद सिनेमाज में जाके देखनी है. यही एक्साइटमेंट, यही सीटी आप वहां भी मारना. Thank you so much guys for being here.